कोई क्या दूर है? पुलिस स्टेशन के पास है। पुलिस स्टेशन के पास? वो बहुत दूर है पीछे, पुलिस स्टेशन तो बहुत दूर है। हाँ जी, ये सुनना पड़ेगा इसका। इसका कुछ ब्रेक ऑयल थोड़ा सा बाहर निकालेंगे तो फिर देखेंगे क्या। ब्रेक का मसला है नहीं, ये लॉक हो गया ना, उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। अरे भाई ये बहुत जाम है। टेम्परेचर मैं वहाँ से देख रहा हूँ, टेम्परेचर क्यों बढ़ रहा है मेरा पूरा? आ गया फैन होने के क्या? अब क्या करें।